कैसी है गाड़ी आपकी? सही होगी है? जी जी। हैं पहले कैसी थी? पहले पहले तो बहुत गंदी थी, अब कैसी है आपकी जी गाड़ी की? टोटल वैल्यूज़, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म, इंजन स्पीड, मैप, सब कुछ। तो ऑल इसकी वैल्यूज़ ओके। गाड़ियाँ बहुत सारे फॉल्ट निकाल लेती है और फिर गाड़ी वाले आते हैं, हम लगे रहते हैं, कभी एक चीज़ चेक कर, फिर दूसरी चीज़ चेक कर, तीसरी चीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो टोयोटा कोरोला 1.6 2012 मॉडल है। इस गाड़ी का ये इशू है, ये गाड़ी कभी तो ठीक पिक लेती है, कभी पिक छोड़ जाती है, कभी इसकी इंजन कोयल शॉर्ट हो जाती है, कभी इंजन सैन दे देती है। काफ़ी सारे इसके मसले हैं, इस पर हम काम करेंगे। और एक और गाड़ी है जिसका हमें फॉल्ट समझ नहीं आ रही है। टोयोटा कोरोला 1.8 ग्रैंडी है, ये चलते चलते रेस छोड़ देती है और 2000 से ऊपर आरपीएम नहीं जाएगा। और ये इसके अंदर ऑटोमेटिक भी गियर होता है और मैनुअल भी होता है। आप मैनुअली चलाएंगे तो 6 गियर तक जाएगी, 7वें गियर तक नहीं जाती है। इस गाड़ी की पिक का बड़ा इशू है। जहाँ आप ड्राइव कर रहे हैं, ड्राइव करते करते आपकी गाड़ी ठीक जा रही होगी, साथ ही वो रेस छोड़ जाती है। तो एक दिन तो हमने इस पर काम किया है, मसला हल नहीं हुआ, अभी उस पर भी हमें काम करना है। इंशाल्लाह उसका भी फॉल्ट मिला, आप उसके साथ शेयर करेंगे। अगर आपके साथ ये एक्सपीरियंस हुआ है तो आप लाजमी वीडियो में शेयर करें, तो कमेंट्स करें वीडियो में, ताकि आपको आपके भी तजर्बे से या आपके एक्सपीरियंस से भी हम फ़ायदा उठा सकें। तो देखिए वीडियो 1.6 करोड़ की। शुरू करते हैं गाड़ी का काम। और ये थोड़ा बॉडी वगैरह हमने खोल लिया, इसकी स्पार्क प्लग भी खोल लिए, इंजन कोयल भी हमने खोल लिया इस गाड़ी की। तो इस गाड़ी का इशू ये था कि इसका ऑक्सीजन सेंसर पर का कोड आ रहा था, वो हमने कर दिया क्लियर, ग्रिप लूज था, टाइट कर दिया। मगर कभी कभी ये मिस फायरिंग के कोड देती है, मिस फायर 1 सिलेंडर का, 2 सिलेंडर का। तो आज देखते हैं कि इसकी क्या सूरत हाल है। इंजन कोयल की कह रहे हैं भाईजान आज सारे काम करके दें, आज इसका मुकम्मल काम करेंगे, क्योंकि इनको टाइम नहीं मिल रहा था। काफ़ी दिनों से मैं कह रहा हूँ कि एक दफ़ा सारा काम करवा लें ताकि गाड़ी की बेहतरी हो जाए। अब देख रहे हैं आप वीडियो में कि इसके बूट फटे हुए हैं, टेपें लगी हुई हैं इंजन कोयल के ऊपर। जब इसके इंजन कोयल के बूट फटते हैं, क्रैक होते हैं, तो इसका मतलब है कि गाड़ी बहुत चल गई है और इग्निशन कोयल भी जो है वो कमज़ोर है, तो वो चेक नहीं पड़ती। 3 सिलेंडर तो ठीक है, और एक सिलेंडर आप देखें ना, इसका जो स्पार्क प्लग है, इस जो क्रैक है, ये देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं, पेट्रोल तो मिल रहा है इसको, मगर इसको इग्निशन करंट नहीं मिल रहा। और ये ब्लैक हुआ है और ये शॉर्ट है। और ये देखें आप, ये मैंने एक साफ करके दिखाया है आपको, एक फ्यूल इंजेक्टर और 3 फ्यूल इंजेक्टर का क्या हाल है, ये आप देख रहे हैं। ये 1.6 इंजन के फ्यूल इंजेक्टर तो लंबे होते हैं। आउटर बॉडी थोड़ी साफ़ है, इतनी गंदी नहीं है, क्योंकि इन्होंने गाड़ी की ट्यूनिंग करवाई है, थोड़ा बॉडी स्पार्क प्लग बस। और ये देखिए इनटेक अंदर से मिट्टी से भरा हुआ, कार्बन से भरा हुआ है। ये तो कुछ भी नहीं है। अभी आगे आप देखिए जो आगे सूरत हाल है इसके फ्यूल फ़िल्टर की। फ्यूल फ़िल्टर आप देखेंगे तो आपके तो तबक रोशन हो जाएंगे, 14 तबक रोशन हो जाएंगे। अब ये देखें आप, मतलब जब से लगा हुआ है, जूं का तूं लगा हुआ है, कभी खुला ही नहीं है। देख रहे हैं आप फिल्टर की क्या पोजीशन है। अभी जिस ग्रांडी के ऊपर हम फंसे हुए हैं, जो मसला हल नहीं हो रहा है उस ग्रांडी का, उसका भी तो कहीं पंप पे क्लिप, तो कभी क्या तो कभी क्या। अभी उसको हमने इंशाअल्लाह उसका फॉल्ट ढूंढना है। ये देखें ना आप क्या सूरत हाल है। जब गाड़ियाँ बहुत सारे फॉल्ट निकाल लेती है और फिर गाड़ी वाले आते हैं, हम लगे रहते हैं, कभी एक चीज़ चेक कर, फिर दूसरी चीज़ चेक कर, तीसरी चीज़ चेक कर। इतनी मेहनत होती है, आप यकीन करें, कल उस गाड़ी के ऊपर हमने पूरा दिन लगाया है, मगर फिर भी वो गाड़ी का मसाल नहीं हुआ। आज इंशाल्लाह हफ्ते को दोबारा आएगी, दोबारा चेक करेंगे। आप देखना इसका क्या हाल है। अब मैंने इसको दिया प्रेशर, आप देखेंगे इसके अंदर। अभी ये तो बाहर की पोजीशन है, स्टेनर की पोजीशन है, कंटेनर की पोजीशन है। अब फ्यूल फिल्टर की क्या पोजीशन है, ये आप देखें ना इसके अंदर क्या कच्चा है। देखिए आप, ये स्टेनर है इसका, फ्यूल फिल्टर वो पड़ा हुआ है, वो भी चेक करना है। ऊपर से नया 24,000 रुपये का है मुकम्मल फ्यूल पंप, फ्यूल कंटेनर। और जो काबली मिलता है वो मिलता है आपको 16-17 हज़ार रुपये का, सही काबली, सही चीज़। इतनी महंगी चीज़ है ये। और इग्निशन ये देखें आप कितना कार्बन है। और गाड़ी वाले कहते हैं उस्ताद जी इनू ही साफ़ करो, ये चाहिए नहीं करना, हमने इसी को ही साफ़ करना है।
ये इसका एयर माउस सेंसर और ये है जी इसका इनटेक। इसको तो बहुत ज़्यादा साफ़ करना पड़ेगा, इसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन है। तो हम लोगों ने इस गाड़ी में सब चीज़ें साफ़ ही करनी है, चेंज कोई नहीं करनी, क्योंकि कहते हैं इसी को साफ़ करें। मगर जो इग्निशन कॉइल है वो तो चेंज लाज़मी करनी पड़ेंगी। ये एक इनटेक है, इसको हम धो लेंगे पेट्रोल से, अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएगा। कहीं से अगर क्रैक ना हुआ, लीक ना हुआ तो ये हो जाएगा साफ़, ये हम साफ़ कर लेंगे। और ये साइड है इंजन की इनटेक वाली, ये आप देखें ना इनटेक वाली साइड, ये देख रहे हैं आप, कार्बन से भरी हुई है और जहाँ सीलें लगी हैं वहाँ मिट्टी के अंबार लगे हुए हैं। ये भी अच्छी तरीके से मुकम्मल उसको टेबल कवर इसका मुकम्मल साफ़ करें अच्छी तरीके से। तो स्पार्क प्लग जो है वो हम डाल लेते हैं, इनको फिट कर लेते हैं इंजन के अंदर और टाइट कर लेते हैं। ये जो शाफ्ट है उसको हमने साफ़ कर लिया, ये प्लग ठीक है, ख़राब नहीं है। स्पार्क प्लग जो है ये ओके है, सिर्फ और सिर्फ इसको करंट सही नहीं मिल रहा। तो ये हम करते हैं फिट चारों के चारों। ये ओके हैं, गाड़ी उन्होंने चेंज करवाए थे, शुक्र है ये चेंज करवाए हैं। ये 3 स्पार्क प्लग हैं, ये बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। एक स्पार्क प्लग मैंने कहा यार दोबारा साफ़ करो, अभी सही साफ़ नहीं हुआ। तो वो जो 1 नंबर सिलेंडर वाला था, वो हमने लगा दिया 4 नंबर पे और 1 नंबर वाला हमने चेंज कर दिया, ताकि अगर कोई सिलेंडर के अंदर मसला है तो दोबारा मतलब चेक कर सकें। जैसे टेपर टाइट हो जाता है, जैसे कि सिलेंडर में कोई मसला आ जाता है, तो चलो स्पार्क प्लग की जो पोजीशन है वो बंदा चेंज कर लेता है, आगे पीछे कर लेता है। और ये देखिए ये इसका ऑक्सीजन सेंसर 1 है। इसने कल एरर दिया था, क्योंकि इसकी हालत ही बुरी है, इसने एरर ही देना ना। इसको साफ़ करेंगे, चेक करेंगे, बाहर चेक किया है, इसकी कंटिन्यूटी शो हो रही है, काम ये ठीक कर रहा है। असल ये इतना गंदा हुआ है कि इसने एरर देने था। और ये देखिए ऊपर टेबल कवर क्या हालत है, ये हम पेचकस से खुरच रहे हैं इसके ऊपर से जो गंद लगा हुआ है, इसको साफ़ करेंगे। ये कोई इशू नहीं है, कार्बन लगा हुआ है, साफ़ हो जाएगा, सेट हो जाएगा इंशाअल्लाह। मगर जो चीज़ें ख़राब हैं वो चेंज करनी पड़ती हैं। ये हमें लग रहा है क्रैक है, मगर नहीं, हमने इसको खोला था, टेबल कवर को बाहर निकाला था, ये बिल्कुल ठीक था। ये वैसे ही निशान से पड़ा हुआ था, हमने कहा यहाँ से क्रैक है तो यहाँ से जो है ऑयल लीक हो रहा है, जिसकी वजह से इसके ऊपर इतना जो ऑयल हुआ हुआ है। मगर नहीं, हमें शक था, पर हमने शक दूर किया, खोल के बाहर निकाला, चेक किया तो ये टेबल कवर इसका ठीक था। आप लोगों ने ये टेबल कवर मंगवा भी लिया था, मगर फिर वापस भेज दिया। और ये आ गया जी इसका कैटलाइटिक कन्वर्टर, ये आप देख रहे हैं, ये अंदर से क्रैक हुआ है, ख़राब हो गया है, क्योंकि इसकी मेंटेनेंस टाइम पे नहीं हुई। पता नहीं कब से लगा हुआ है, कभी खुला भी है कि नहीं है। मगर ये अभी टूटा फुल नहीं है और क्रैक नहीं हुआ है, इसकी को हम साफ़ करेंगे। और ये देखिए सेंसर 2, ये भी आगे से बिल्कुल ब्लैक हुआ हुआ है, क्योंकि इसके जो गाड़ी की इग्निशन कॉइल ठीक नहीं है, गाड़ी मिसफायरिंग करती है तो हल्का कच्चा धुआं मारती है, जिससे ये चीज़ें ब्लैक होती हैं। देख रहे हैं आपका कैटलाइटिक कन्वर्टर की क्या हालत है। अच्छा जी, अब सेंसर 1 और सेंसर 2 दोनों लगा लिए हैं हमने अल्ट्रासोनिक के ऊपर। तो हम फ्यूल इंजेक्टर को हम बिल्कुल साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद इनको हमने लगा दिया है अल्ट्रासोनिक के ऊपर। आज हमने जो मशीन है अपनी, इसको पूरा खोला था। इसका जो टैंक होता है जिसमें इसका फ्लूइड होता है, उसके अंदर काफ़ी कार्बन था, क्योंकि 6, 7, 8 महीने हो गए हैं ये मशीन लिए हुए, मेरे ख्याल ज़्यादा टाइम हो गया लिए हुए। तो इसकी जो है मेंटेनेंस ज़रूरी है। हम इसका फ्लूइड तो टाइम पे चेंज करते हैं, जो इसका अपना ओरिजिनल होता है वही डालते हैं। मगर आज हमने इसकी फुल क्लीनिंग भी की है माशाल्लाह। और ये देखिए जी, आपका जो फ्यूल फिल्टर है ये बिल्कुल साफ़ हो गया है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया। ये फ्यूल पम्प मोटर है, ये चेक दोबारा करेंगे वहाँ लगाने के बाद। ये इसका स्टेनर है, ये भी साफ़ हो गया माशाल्लाह। मगर ये चेंज करना बहुत ज़रूरी था। ये 10-12 हज़ार किलोमीटर चलेगा, फिर उनको परफॉर्मेंस अपनी, फिर कहते हैं गाड़ी के गियर के अंदर मसला आ गया, गाड़ी की पिक मज़े की नहीं है, आपने सारा काम किया है, गाड़ी तो फिर कुछ दिनों बाद वैसे की वैसी है। अब हालत ही कोई नहीं है इसकी फ्यूल फ़िल्टर की, ये चेंज करना चाहिए था। मैं कहते हैं चलो जी नेक्स्ट करेंगे, अभी जेब इजाज़त ही दे रही है, असल हालात भी टाइट हैं करना। तो ये है जी इसका इनटेक। इनटेक जो है ये आप 20 दफ़ा साफ़ कर लें, मगर जब इसको लगाते हैं आप, तो आपने इसके जैन लाज़मी चेक कर रहे हैं, लीकेज लाज़मी चेक कर ली हैं, इसके पैप लाज़मी चेक कर लिए हैं, इसकी एयर लीक नहीं होनी चाहिए। अब आ जाते हैं जी हम कैटलाइटिक कन्वर्टर की तरफ। हम लोगों ने कैटलाइटिक कन्वर्टर एक बार साफ़ कर लिया, ये दूसरी बार है। और देखिए दूसरी बार भी कार्बन निकल रहा है, अच्छा खासा निकल रहा है कार्बन। अभी देखें माशाल्लाह ये बिल्कुल साफ़ पानी आना शुरू हो गया है कैड वाश डालने के बाद। ये कैटलाइटिक माशाल्लाह ओके हो गया, बेहतरीन हो गया माशाल्लाह। माशाल्लाह ऑटोमेटिक का जो है ट्रांसमिशन ऑयल चेंज हो रहा है और बकाया गाड़ियों की जो है वो ट्यूनिंग हो रही है माशाल्लाह। वर्कशॉप बड़ी है माशाल्लाह, मज़ा आता है काम करने का। और ये देखें जी जो इसका फ्यूल प्रेशर है बिल्कुल ओके है, 45 पे माशाल्लाह होल्ड है।
A1 है। और ये देख, अब आते हैं आप इग्निशन कॉइल की तरफ। इग्निशन कॉइल इसकी चारों चेंज करेंगे। ये चारों की चारों शार्ट हैं, टेप पे लगा के गुजारा किया हुआ है। और ये हमने इसकी अपनी ओरिजिनल टोयोटा करोला 1.6 की मंगा ली है। ये टोयोटा करोला 1.6 में आती हैं, 1.8 भी आती हैं, और टोयोटा प्रियस में भी आती हैं। फ्यूल इंजेक्टर जो हैं वो अल्ट्रासोनिक हो गए हैं। अब हम इनको चेक कर लेते हैं, इनका स्प्रे टेस्ट चेक कर लेते हैं और इनका फ्लो टेस्ट चेक कर लेते हैं, और उसके बाद इनको गाड़ी में फिट कर देंगे। देख रहे हैं आज हमने मशीन साफ़ की है, किस तरह लश्कारें मारी है माशाल्लाह। बिल्कुल हमें लगा कि जो है मशीन थोड़ी सी परफॉर्मेंस कम दे रही है। हमने इसको बिल्कुल साफ़ किया। इसका जो कंटेनर है अल्ट्रासोनिक का, इसका जो फ्लू टैंक है वो, इसका फ्यूल फ़िल्टर सारा साफ़ किया है। ये देखिए माशाल्लाह इंजेक्टर हो गए क्लीन, बिल्कुल ओके हो गए हैं, बिल्कुल बेहतरीन हो गए हैं। अब हम इसलिए अगर आप फ्यूल इंजेक्टर की मशीन यूज़ कर रहे हैं, उसको 5-6 महीने के बाद उसका जो फ्लूइड है सारा निकालें। निकाल के उसको मुकम्मल क्लीन करें उसके टैंक को, ताकि आपको मज़ीद अगले 5-6 महीने परफॉर्मेंस बेहतर मिले। क्योंकि फ्यूल इंजेक्टर से भी कचरा निकलता है, अल्ट्रासोनिक से भी कचरा निकलता है, तो कार्बन को साफ़ करना ज़रूरी है। अल्ट्रासोनिक का जो कंटेनर है वो तो हर हम दूसरे दिन साफ़ करते हैं, उससे कार्बन निकालते हैं, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन होता है, हम उसको साफ़ करते हैं। अब हम इन इंजेक्टर को करते हैं फिट गाड़ी के अंदर, और आपने अल्ट्रासोनिक वाले जो कंटेनर है उसको लाजमी साफ़ करना है अपनी मशीन का। हमने इसका सेंसर 1 सेंसर 2 लगा दिया, मुकम्मल फिटिंग कर दी। इग्निशन कॉइल, स्पार्क प्लग, इसके टैबलेट कवर देखा आपने, बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। फ्यूल इंजेक्टर की सीलें, इनटेक की जैन का मुकम्मल तसल्ली करके, इसके एयर पैप चेक करके, मुकम्मल एक एक चीज़ तसल्ली से चेक करके, और जो वायरिंग है उसको भी चेक किया है। ये आप देख रहे हैं कितना ऑयल लीक इसका हो रहा था, तो वो लगा हुआ है सेंसर 2 1 का, वो भी हमने टाइट कर दिया माशाल्लाह, सारा मुकम्मल साफ़ कर दिया। एक एक चीज़ साफ़ करके मुकम्मल लगा दिया है। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट। ये हैं जी अब्दुर्रहमान साहब, इस गाड़ी के ओनर हैं, इनकी गाड़ी है। ये गाड़ी करेंगे स्टार्ट। गाड़ी माशाल्लाह होगी ये स्टार्ट। बड़ी माशाल्लाह गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है, बिल्कुल स्टेबल है, नो मिस फायरिंग। स्टार्टिंग माशाल्लाह बिल्कुल हाफ सेल्फ है, और गाड़ी बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। पूछते हैं अब्दुर्रहमान साहब से कि गाड़ी की क्या पोजीशन है। अब्दुर्रहमान भाई कैसी है गाड़ी आपकी? सही होगी है? जी जी। हैं पहले कैसी थी? पहले पहले तो बहुत गंदी गंदी थी, अब कैसी है? आपकी। सही होगी गाड़ी? रेस रेस दो ना, रेस। हाँ हाय हाय, हाँ सही है रेस। अच्छा हैं जी। अब्दुर्रहमान साहब कह रहे हैं जी गाड़ी माशाल्लाह ओके है जी, पहले बहुत गंदी थी, अभी बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह। और गाड़ी बिल्कुल स्टेबल है, इंजन बिल्कुल स्टेबल है, कोई मिस फर्क नहीं है। मगर इसका फ्यूल फिल्टर की बहुत बुरी हालत है, और हमने साफ़ तो कर दिया है, मगर गाड़ी वालों को मैंने कह दिया है कि आपने ये चेंज लाजमी करना है। और ये है जी गाड़ी की टोटल वैल्यूज़, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म, इंजन स्पीड, मैप, सब कुछ। तो ऑल इसकी वैल्यूज़ ओके है, गाड़ी बिल्कुल स्टेबल है माशाल्लाह। मगर ये है कि इसका फ्यूल फ़िल्टर लाज़मी चेंज करना है। मैंने कह दिया गाड़ी वालों को कि अभी तो ये बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा, 10-15 हज़ार किलोमीटर के बाद आपको तंग करना शुरू कर देगा। तो 1.8 गारंटी के बारे में अगर आपके पास कोई मालूमात है तो मेरे साथ शेयर करनी है कमेंट्स में, लाजमी शेयर करें। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम क़याम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।